इतना सफर है कुछ होने में और बहुत कुछ होने में, इतना सा फर्क है एक बार सोच के छोड़ देने में और लग के कर दिखाने में, मान लेने में कि जिंदगी ऐसे ही कटेगी और सुबह 4 बजे उठ के सोचने में कि अभी तो बस शुरुआत है, किसी मैगजीन को हाथ में लेने में और उसी मैगजीन के कवर पेज पे होने में इतना सा ही तो फर्क है, VIP सीट में और उसकी पिछली सीट में इतना सा ही तो फर्क है, वो जिसका मैदान ही खुला आसमान है वही कल जमीन पर तो था, पूछोगे तो बताएगा वो पंछी, ये एक दायरे में सिमटने में और पूरी दुनिया को दायरा बनाने में बस इतना सा फर्क है। इतना कितना है, इतना है या इतना है, जो नापेगा वो जाने कि जहां धरती और आसमान मिलते हैं, नानकुर से दूर अगर मगर शायद से दूर, वहां भी दोनों में फर्क बस इतना सा है, धरती और सातवें आसमान में फर्क बस इतना सा है। ये एक अंतर प्रेरणा है, ये हमारी आपकी हम सब की अंतर प्रेरणा है, एक कदम, एक छलांग, एक बाजी, एक गहरी सांस और एक ललकार खुली हवाओं में कि हां मैं बना हूं उन फिजाओं के लिए, कि हां मैं बना हूं उन ऊंचाइयों के लिए जो ऊंची तो बहुत है पर नामुमकिन भी नहीं, क्योंकि मुमकिन और नामुमकिन में बस इतना सा फर्क है, धूप छांव में फर्क बस इतना सा है। तो बस चलिए फ्रेंचाइज इंडिया के साथ ये फर्क मिटा देते हैं। फ्रेंचाइज इंडिया, 20 years of ideas. A very good afternoon to one and all who have joined us today for our 305th edition of Business Opportunity Over Chai. In every edition, we try to bring the best business opportunity for you. And today, the brand which we have brought for you is Hawkwalk, which redefines the QSR segment with their expertise and hands-on knowledge. And with this, I would like to formally invite our Franchise India management team, Gaurav sir and Sonia ma'am, to formally start the session. Thank you so much, Shruti, and welcome all our friends who have joined today on the webinar. Before we start, I'll take maybe a minute to tell you about the investor advantage opportunity that you see on the screens. And I would say that at Franchise India, we have been an investor-centric and a franchise-focused firm. And our purpose has always been to make every Indian reliant through entrepreneurship. And we understand and empathize that buying a business is a difficult and a very difficult lifetime decision for anybody. Hence, through this program, we at Franchise India, through our direct teams and also through our big presence, through our independent franchise consultants in over 85 cities, we help our business buyers and guide them with personalized assistance and solutions for a business opportunity, where we work with you on 5 assessments, where we work with you on self-assessment, we work to give you industry assessment, market assessment, competition and brand assessment. And this is a tenure or a registration. We work with you for a period of 6 months to 1 year. And if you're keen to explore any assisted guidance for buying a business, you can reach on the hotline number of Franchise India. And without taking more time, I'd like to now invite our brand for the day. And Mr. Amandeep Singh, over to you for presenting the business opportunity. Good afternoon, all. Thank you, ma'am. Hello. Meri awaaz aa rahi hai? Haan ji, Amandeep ji, hum sun pa rahe hain aapko. We have also put the presentation. Aapki presentation bhi screen pe aa gayi hai. We can make it full screen and we can get started. And shuru karne se pehle, maybe Amandeep ji, if you can give a little summary how you started off the business, and then we can start with our presentation formally. Okay, ma'am. Thank you. Ma'am,
We have started a hot and fresh Canadian pizza as a first outlet in Shri Muktsar, Punjab. And first of all, we think that we will buy a franchisee from some other brand. And हमने वो franchisee लिया भी, but उसमें हमें बहुत सारी problems आई. हम उसको उसके साथ और outlets करना भी चाहते थे, नहीं कर पाए. तो नेक्स्ट हमने अपना खुद का ब्रांड बनाया. बहुत उसके पीछे बहुत मेहनत किया. तो जब फर्स्ट आउटलेट किया तो उसके बाद हमारा जो क्वालिटी प्रोडक्ट था, पिज्जा का जो टेस्ट था, क्वालिटी था, वो इतना अच्छा था तो हमें फ्रेंचाइजी की इंक्वायरीज बहुत आने लगी. बट हमने फ्रेंचाइजी मोड में नहीं जाना, अच्छा समझा उस टाइम. हमें था कि हमें अभी एक्सपीरियंस नहीं है. हम अभी 2014 में स्टार्ट किया था, अभी तक हमने कोई फ्रेंचाइजी नहीं दिया. हमारे अभी 10 आउटलेट्स रनिंग में है, सभी हमने खुद किए हैं. तो इस 7 साल में हमने बहुत कुछ लर्न किया. तो हर साल बहुत सारी क्वेरीज आती थी फ्रेंचाइजी की, बट हमें ये लगता था कि नहीं, अभी राइट टाइम नहीं है. तो अभी 10 आउटलेट्स में जो मैंने ए टू जेड जो भी काम होता है वो मैंने खुद अपने हाथों से किया है. चाहे उसका रेसिपीज है, मेन्यू बनाने का है, डिजाइन बनाने का है, जो आर्किटेक्चर डिजाइन है उसको कैसे सेट करना है, स्टाफ ट्रेनिंग, सब कुछ, एवरीथिंग ऑल मैं खुद करता था. ये देखो आप एम्बियंस देख रहे हो, ये सब मैंने खुद डिजाइन किया हुआ है. तो इसको पंजाब में बहुत अच्छा रिस्पांस मिला. हम पहले जैसे होता है कि नया ब्रांड होता है उसको डर रहता है कि हम बड़े ब्रांड है जहाँ पर हम नहीं जाएंगे, बट हमने सोचा कि नहीं, हमारे प्रोडक्ट में अच्छा रिस्पांस मिल रहा है, क्वालिटी है, तो हम डोमिनोज है जैसे हमारा कंपटीटर, तो हम उसके साथ भी हमने लॉन्च किए. लुधियाना में हमने बिल्कुल डोमिनोज के साथ लॉन्च किया, बठिंडा में हमने बिल्कुल डोमिनोज के साथ लॉन्च किया, फ्रीकोट में हमने लॉन्च किया, डोमिनोज बाद में आया, बट डोमिनोज का उतना अच्छा उसको रिस्पॉन्स नहीं मिला क्योंकि ऑलरेडी हम वहां पर सेटल थे. तो ऐसे करते करते हमने 7 साल में हमारे आउटलेट्स बढ़ते गए. अभी हमने जाके एक स्टेज पे सोचा कि अभी इतने आउटलेट्स को हम खुद उतना मैनेज नहीं कर पाएंगे अगर और आगे करेंगे, तो उसके लिए हमें फ्रेंचाइजी की जरूरत है जिसका काम सिर्फ उस आउटलेट को सिर्फ थोड़ा मैनेज करना है, ज्यादा भी नहीं, उसको टाइम देना थोड़ा सा, अगर वो वक्त देगा तो अच्छा एक रिटर्न कमा लेगा. तो उस वजह से हमने ये नया ब्रांड लॉन्च किया कैनेडियन पिज्जा जो है, हॉट एंड फ्रेश कैनेडियन पिज्जा ब्रांड. उसमें हम कुछ प्रोडक्ट्स लॉन्च नहीं कर पा रहे थे, जैसे बर्गर्स है, सब्ज है. तो उसके लिए हमने एक नया ब्रांड बनाया जिसको हम सोच रहे हैं कि अदर कंट्रीज में भी हम इसको लॉन्च करने जा रहे हैं. कनाडा में हमारा फर्स्ट टारगेट है, हमारा जो एक डायरेक्टर है कंपनी के वो कनाडा से हैं, तो वहां पर भी हम इसको लेके जाने का सोच रहे हैं जैसे कोविड की जो सिचुएशन सब नॉर्मल हो जाएगा. तो हॉकवॉक का फर्स्ट आउटलेट है, ये भी हमने सोचा कि खुद पहला हम खुद करेंगे फिर इसको फ्रेंचाइजी मोड में लेके जाएंगे. तो इसका हम नया जो नवा शहर है पंजाब में वहां पर हम इसको 10-15 दिन में इसका स्टार्ट कर देंगे. तो इसमें नंबर ऑफ प्रोडक्ट्स हमने बढ़ा दिए हैं, जैसे पहले हमारा मेन प्रोडक्ट जो पिज्जा था डोमिनोज, बट इसमें हमने जो देखा आजकल जो ट्रेंड चल रहा है फ्राइज या शेक्स है, चीज शेक्स है, बर्गर्स है, तो उसको थोड़ा अच्छे तरीके से प्रेजेंट करके, फूड की अच्छी प्रेजेंटेशन करके हम उसको लेके आ रहे हैं इसमें. जैसे आपने देखा होगा जैसे अंकल जैक्स है या बर्गरिल है या ऐसे कोई और ब्रांड्स आ रहे हैं ना, तो जो ट्रेंडिंग चल रहा है आगे फ्यूचर में जो चलने वाला है हम उस चीज को इसमें लेके आ रहे हैं. और इसका जो रेस्टोरेंट का जो साइज रहता है, जो QSR हमने स्टार्ट किया, हमारे जितने भी आउटलेट्स है सभी QSR है, तो इसमें 800 टू 1000 1200 स्क्वायर फीट तक भी हम कर लेते हैं. इसमें नॉर्मल हमें मिनिमम जो टारगेट रहता है कि सीटिंग का मिनिमम 30 सीटिंग चाहिए होती है. तो जो कैनेडियन पिज्जा की है उसकी इन्वेस्टमेंट बहुत ज्यादा है, बट इसमें जो हमने अभी नया ब्रांड लॉन्च किया है तो इसकी हमने एक लिमिट सेट कर रखी है कि 32 लाख से 35 लाख तक इसमें हम इसको कर पाएंगे. तो इसकी जो कैनेडियन पिज्जा की ऑर्डर एवरेज है वो 450 से 500 रुपीज तक पर ऑर्डर चलती है, बट हमने इसका मिनिमम लेके चलेंगे. अगर 300 रुपीज पर ऑर्डर है तो इसमें अच्छा बिजनेस फेयर भी निकलेगा, इसमें फूड कॉस्ट मार्जिन अच्छे रहेंगे. तो इसमें जो पोटेंशियल ROI है 18 मंथ से 24 मंथ, तो ये मैं अपना एक्सपीरियंस के साथ कह सकता हूँ कि इससे पहले हो सकता है इससे लेट नहीं होगा ना. हमारा अच्छा रिस्पॉन्स रहा है और अच्छा बिजनेस निकल रहा है हमें.
और आफ्टर कोविड मतलब सबसे बड़ी प्रॉब्लम आई है कि आफ्टर कोविड बहुत सारे रेस्टोरेंट बंद हो रहे हैं, बट हमारा इससे उल्टा हुआ है। आफ्टर कोविड हमने अपनी खुद होम डिलीवरी लॉन्च ऐप लॉन्च कर दी है ऑनलाइन। पहले हम जोमेटो स्विगी के साथ चलते थे, तो हमने खुद की जब ऐप लॉन्च की तो उसका इतना अच्छा रिस्पॉन्स मिला, हमारा बिजनेस मतलब पर डे अगर मैं एवरेज लगाऊं तो 5 to 10,000 पर डे की सेल बढ़ गई है हमारी। तो ये हमें एक अच्छा मतलब पॉजिटिव इसका मिला ऐप, अपनी खुद की ऐप लॉन्च करने का। तो क्योंकि हमारे पास मार्केटिंग का इतना एक्सपीरियंस है, तो उसको कैसे हमने मतलब लेके जाना लाना, तो कैसे इसको इंक्रीज करना है बिजनेस को, थोड़ा सा अगर फ्रेंचाइजी जो भी मतलब ऑनर होगा उस थोड़ा सा फोकस करेगा ना, तो इसमें अच्छा मतलब उसको रिटर्न मिलेगा। अमनदीप जी, अगर मैं थोड़ा सा इसमें ऐड करूं, सो जैसे एक पीएनएल शीट हमारे फ्रेंड्स हमारे इन्वेस्टर्स देख पा रहे हैं, जी जी, एक नॉर्मल सेल 7,20,000 रुपीस की मंथली सेल ईयर वन में ली है, और जैसे अमनदीप जी ने बताया डायरेक्ट डिलीवरी 15% to 20% जो है वो डायरेक्ट डिलीवरी है, विच मीन्स जो कंपनी की अपनी ऐप है, ऐप के थ्रू ऑर्डर्स आते हैं। सो स्विगी जोमेटो पर डिपेंडेंस बहुत कम है, अबाउट 15% बिजनेस स्विगी जोमेटो के थ्रू रन हो रहा है, ऑलमोस्ट 80-85% बिजनेसेस डाइन इन का है या डायरेक्ट डिलीवरी है या टेक अवे ऑर्डर्स हैं। सो वो एक इम्पॉर्टेंट आस्पेक्ट है इस बिजनेस का। प्लस कुछ कॉस्टिंग स्ट्रक्चर अगर आप देखें तो यहाँ पे स्टाफ प्लान अभी हमने मेंशन किया है, ये एक ऑप्टिमाइज्ड स्टाफ प्लान है फॉर अ सेल अप टू 9-10 lakh रुपी मंथली सेल, इस स्ट्रक्चर से इजिली मैनेज कर सकते हैं। आपको एक मैनेजर, 3 स्टाफ किचन में, 2 पीपल फॉर सर्विस एंड 1 हेल्पर क्लीनर। ये हेल्पर क्लीनर ऑल्सो डिलीवरी बॉय का भी काम करते हैं। जैसे जैसे बिजनेस ग्रो होगा तो ये टीम थोड़ी बहुत ऐड होगी, जैसे डिलीवरी बॉयज आप एक ऐड कर सकते हैं, यू नो। सो अबाउट 70,000 रुपीज़ मंथली स्टाफ सैलरीज इसमें ली गई हैं। रेंट भी अगर आप देखें तो 50,000 रुपीज़ मंथली रेंट लिया है, बिकॉज फोकस पंजाब स्टेट पर है और मोस्ट ऑफ द लोकेशंस जो tier 2, tier 3 टाउन्स टारगेट कर रहे हैं वहाँ पर इस रेंटल वैल्यू में, इनफैक्ट इनसे कम वैल्यू पर आपको ये जगह मिल जानी चाहिए, बिटवीन 800-2,000 स्क्वायर फीट स्पेस मिल जाएगी आपको, ठीक है जी। फूड कॉस्ट 30%, जिसमें यू नो मटेरियल आपको सप्लाईज फ्रेंचाइजी स्टोर पर आपको डायरेक्टली सप्लाईज मिलती है, तो वो एक है। 7% रॉयल्टी, 1% सेंट्रल मार्केटिंग फी जो आप ब्रांड को पे कर रहे हैं। अपार्ट फ्रॉम दैट यू नो बाकी सभी खर्चे जैसे गैस बिल है, क्रेडिट कार्ड बिल है, मेंटेनेंस कॉस्ट है, टेलीफोन बिल्स, वो सब हमने 5% मिसलेनियस में कवर किया है। सो ओवरऑल ऑन अ सेल ऑफ 7.2 lakh रुपीज मंथली सेल पर अगर देखें तो ऑन एन एवरेज अबाउट 2 lakh रुपीज मंथली इसमें से आप इजीली बचा सकते हैं। जैसे अमनदीप जी ने बताया, एक एफिशिएंट फ्रेंचाइज ऑपरेटर बहुत इंपॉर्टेंट है कि फ्रेंचाइजी खुद इसमें इन्वॉल्व हों और यू नो डेली ऑपरेशंस वो खुद मैनेज करें, एक एफिशिएंट मैनेजर रखें, और तो ये 2 lakh रुपया महीना इजीली इस बिजनेस से निकाला जा सकता है। जो इन्वेस्टमेंट है अबाउट 35 lakh रुपीज, ये 18 to 24 महीने में कंफर्टेबली आप लोग निकाल पाएंगे। कंपनी के अभी 10 आउटलेट रनिंग हैं एंड सभी में ऑलमोस्ट ऑल आउटलेट्स वी आर एबल टू डू दिस नंबर एंड 18 to 24 मंथ्स रिकवरी फंड्स की हो जाती है। जी अमनदीप जी प्लीज। जी सो ये जो फॉर्मेट है ये हाईली स्केलेबल बिजनेस फॉर्मेट है, विच मीन्स बहुत सारी लोकेशन रहती हैं जहाँ पे इसको प्लेस कर सकते हैं। और अगर आप देखें तो कंपनी के जो 10 आउटलेट अभी रनिंग है वो भी मल्टीपल सॉर्ट ऑफ लोकेशन पर अवेलेबल हैं। मोस्ट इम्पॉर्टेंटली मॉल्स, हाई स्ट्रीट्स, ये दोनों लोकेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, किसी भी तरह के मॉल में कर सकते हैं। अपार्ट फ्रॉम दैट कॉर्पोरेट लोकेशन जैसे IT पार्क्स, आप मोहाली देखें तो IT पार्क है पूरा,
वहाँ पर एक पॉसिबिलिटी है. होटल इंडस्ट्री हॉस्पिटैलिटी में कर सकते हैं. देन हेल्थ केयर ऑल्सो, आजकल अगर आप देखें बड़े हॉस्पिटल्स अपना फूड कोर्ट आउटसोर्स कर रहे हैं, तो वहाँ पर एक पॉसिबिलिटी है कि ये ऑपरेटर वहाँ पे सेटअप करें. सिमिलरली एयरपोर्ट्स कैन बी डन, राइट. जितने भी डोमेस्टिक या इंटरनेशनल एयरपोर्ट्स हैं वहाँ पर इफ़ नॉट 800,000 स्क्वायर फीट स्मॉलर फॉर्मेट कर सकते हैं वहाँ पर. क्यूजीन की वजह से यू नो पिज्ज़ा बर्गर शेक सैंडविचेस, उस क्यूजीन की वजह से एक अपॉर्चुनिटी बनती है कि ये मॉडल हम मल्टीपल लोकेशंस पर अलग अलग फॉर्मेट में लेकर जा सकते हैं. सो इमीडिएट प्लान, कंपनी का प्लान है एक्सपेंशन का. अभी नॉर्थ इंडिया फोकस है, पंजाब से स्टार्ट किया, मोहाली से, और अभी फोकस पूरा पंजाब पर ही है फेज वन में. एंड दूसरी जो एडजॉइनिंग स्टेट्स हैं जैसे हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर, उत्तराखंड, ये सभी स्टेट्स में जो बड़ी सिटीज हैं, बड़े मार्केट्स हैं, इन सब में कंपनी का फोकस है टू यू नो फ्रेंचाइज सेटअप करने का. और इसके लिए कंपनी पहले फ्रेंचाइज और फ्रेंचाइज ऑपरेटेड फॉर्मेट में जाएगी, यू नो जिसमें फ्रेंचाइजी खुद ही इन्वेस्ट करेंगे, आप ही चलाएंगे. कंपनी हमेशा एक सपोर्टिंग रोल में रहेगी, और वो क्या सपोर्ट फंक्शन है अभी डिस्कस करेंगे अगली कुछ स्लाइड्स में. एंड कंपनी मास्टर फ्रेंचाइज डील्स के लिए भी ओपन है, कीन है. जैसे हमने डिस्कस किया पिछली कुछ स्लाइड्स में इन टर्म्स ऑफ रोल आउट, तो जैसे अगर आप चाहें तो हरियाणा का मास्टर फ्रेंचाइज आप कर सकते हैं, हिमाचल से कर सकते हैं, यू नो कुछ सिटीज के कॉम्बिनेशन में भी ये पॉसिबिलिटी है. जैसे अगर पंजाब की मैं बात करूँ तो पंजाब में आप लुधियाना, जालंधर, पटियाला कंबाइन कर एक 5-7-10 स्टोर्स की कमिटमेंट के साथ एक मास्टर फ्रेंचाइज डील साइन अप हो सकती है. सिमिलरली अगर हिमाचल की बात करें तो शिमला, सोलन, कुल्लू, मनाली, मंडी, ऐसे 4-5 सिटीज कंबाइन करके आप एक मास्टर फ्रेंचाइज डील कर सकते हैं. सो एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है, ग्रोइंग ब्रांड है, ऑलरेडी एक्सपीरियंस है 10 स्टोर्स का. सो एक मास्टर फ्रेंचाइज डील यहाँ पर आपके लिए बहुत बेनिफिशियल डील हो सकती है. मूविंग अहेड, जैसे मैंने बताया की सपोर्ट फंक्शंस विद होपवर्क यू आर नेवर अलोन. कंपनी आपको हर तरह से सपोर्ट कर रही है. फोर वेरी इंपॉर्टेंट फंक्शंस, सबसे पहले आपका साइट सिलेक्शन एंड बिल्ड आउट असिस्टेंस. सो कौन सी लोकेशन पर यू नो किस सिटी में किस लोकेशन पर ये आउटलेट आपको लगाना चाहिए, तो उसमें कंपनी अपनी एक्सपर्ट ओपिनियन आपको गाइडेंस वो पूरी प्रोवाइड करेगी. बिल्ड आउट असिस्टेंस में आपके इक्विपमेंट वेंडर्स, इक्विपमेंट सप्लाईज, यू नो आउटलेट डिज़ाइन, तो वो पूरी एक सपोर्ट आपको मिलती है. उसके बाद मटेरियल सप्लाईज, परचेजिंग एंड सप्लायर असिस्टेंस, एंड कंपनी कंटिन्यूसली अपने वेंडर पूल को भी एक्सपैंड करती रहती है, जिसका मतलब ये है कि आपको हमेशा बेटर रेट्स एंड बेटर क्वालिटी ऑफ रॉ मटेरियल आपको प्रोवाइड कर पाएंगे. सेकेंड स्टेप इज ट्रेनिंग. आपके जो भी स्टाफ रहेंगे उनकी कंप्लीट ट्रेनिंग वो रेसिपीज के ऊपर, कस्टमर इंटरेक्शन के ऊपर, बिलिंग को लेकर, मार्केटिंग कैसे करनी है, लोकल मार्केटिंग, सो कंप्लीट ट्रेनिंग एक आपको दी जाएगी. कंपनी का ऑलरेडी एक अपना ट्रेनिंग सेंटर है मोहाली में, जहाँ पर आपका स्टाफ विजिट करेगा, 2-3 दिन 4 दिन वहाँ स्पेंड करेंगे और कंप्लीटली ट्रेन होकर वापस आपके आउटलेट पर आते हैं और फंक्शन करते हैं. सिमिलरली मार्केटिंग गाइडेंस, कंपनी को जो एक्सपीरियंस 6-7 साल में अपनी 10 आउटलेट कंपनी ने बनाए उसमें मार्केटिंग करी और अब पूरी एक एक्सपर्टीज गेन कर ली है, तो कैसे किया, यू नो कॉर्पोरेट मार्केटिंग प्लान, लोकल स्टोर मार्केटिंग, आपका ग्रैंड ओपनिंग प्लान, यू नो सम प्रमोशनल स्कीम्स लाइक बाय वन गेट वन एंड अदर प्रमोशनल स्कीम्स, तो वो सारा एक स्ट्रक्चर कंपनी आपको देगी. मार्केटिंग में पूरा कम्युनिकेशन का जो भी डिज़ाइन है
वो कंपनी आपको देती है, बट उसका प्रिंटिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन वो आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी रहेगी। जैसे न्यूज़पेपर इंसर्ट हैं या पैम्फलेट डिस्ट्रीब्यूशन आप करना चाह रहे हैं तो वो डिज़ाइनिंग कंपनी करती है, पैम्फलेट्स का डिज़ाइन आपको मिल जाएगा, उनको प्रिंट करके डिस्ट्रीब्यूशन करना है वो आपको करना होगा अपने। सो इस बिजनेस में जैसे अमनदीप जी ने भी पहले बताया कि ऑपरेशंस मैनेज करना बहुत ही इम्पोर्टेंट है, यू नो, और उसी लिए हम लोग ऐसे फ्रेंचाइज पार्टनर्स को देख रहे हैं जो यू नो या तो फूड इंडस्ट्री से हों, कुछ एक्सपीरियंस हो रेस्टोरेंट बिजनेस का, यू नो। सो दो तरह से फ्रेंचाइजीज में हम देख रहे हैं। लेवल वन इज कन्वर्जन फ्रेंचाइज, विच मीन्स अगर आपका रनिंग आउटलेट है, रनिंग रेस्टोरेंट है, अच्छी लोकेशन पर है, बट वो आपको लगता है कि शायद बेहतर रेवेन्यू कर पाएंगे अगर आप ब्रांड के एसोसिएट होते हैं, तो वो एक अपॉर्चुनिटी है। कंपनी इज विलिंग टू ओवरटेक सच आउटलेट्स, यू नो, एंड सो वो कन्वर्ट कर सकते हैं वहाँ पर रनिंग रेस्टोरेंट्स को टू फोक एंड फोको। एंड ऑफकोर्स देन फ्रेश इन्वेस्टर्स, आप कोई नया रेस्टोरेंट सेटअप करना चाह रहे हैं, आपके पास लोकेशन है या प्रॉपर्टी ओनर हैं, तो वो सारी अपॉर्चुनिटीज के लिए वी आर अवेलेबल, राइट। तो मैं दोबारा बताना चाहूँगा, वन इज कन्वर्जन फ्रेंचाइज, विच मीन्स आपके रनिंग रेस्टोरेंट्स हैं, कुछ रनिंग आउटलेट्स हैं जो रेस्टोरेंट में कन्वर्ट हो सकते हैं, तो वो एक अपॉर्चुनिटी बनती है। दूसरा, फ्रेश न्यू इन्वेस्टर्स, न्यू सेटअप्स, यू नो, आइडली फॉर प्रॉपर्टी ओनर्स जिनके पास अच्छी लोकेशन पर रेस्टोरेंट के लिए शॉप्स अवेलेबल हैं, तो वो डेफिनेटली इस अपॉर्चुनिटी को कंसिडर करें। इट्स अ वेरी गुड अपॉर्चुनिटी, एंड जैसे डिस्कस किया हमने फाइनेंशियल वाइज ऑल्सो, 2 से 2.5 लाख रुपये महीने की प्रॉफिटेबिलिटी ईजिली इसमें जनरेट की जा सकती है। So, you know, some reasons to why partner with Hokvok, you know, इस प्रेजेंटेशन में हमने डिस्कस किया कैजुअल डाइन फॉर्मेट, जो 800 से 1200 स्क्वायर फीट का मॉडल है, 30 से 35 लाख रुपये की इन्वेस्टमेंट है, बट कंपनी इज ऑलवेज ओपन टू डू अदर फॉर्मेट ऑल्सो, जैसे फूड कोर्ट की अपॉर्चुनिटी है तो फूड कोर्ट हम डिज़ाइन कर सकते हैं, मॉल में आपके पास लोकेशन है तो वो किया जा सकता है, ठीक है। सो दैट्स व्हाट वी सेइंग, बेस्ट फिट फॉर्मेट आपकी मार्केट के हिसाब से, क्या फॉर्मेट बेस्ट वर्कआउट होगा इन टर्म्स ऑफ साइज, वो हम डिज़ाइन कर सकते हैं। मेन्यू, यू नो, इट इज़ ऑल सीजन मेन्यू, सो पिज्ज़ा, बर्गर, शेक, सैंडविचेज एंड मैनी अदर थिंग्स, राइट। सो यू नो, फ्रेंच फ्राइज एंड एवरीथिंग, इट्स ऑल सीजन मेन्यू। अगर आपके रेस्टोरेंट में एक फैमिली भी आती है या ग्रुप ऑफ फ्रेंड्स आते हैं तो आपके पास एक वाइड मेन्यू है जिससे आप सभी को ईजिली कैटर कर सकते हैं। यू नो, अगर ग्रुप में 4-5 लोग हैं, सबके अलग अलग चॉइसेस हैं, तो सबके लिए यू हैव समथिंग टू ऑफर, राइट। अट्रैक्टिव ROIs, 18 to 24 months, कुछ लोकेशंस पर हम कर सकते हैं 15 to 18 months ऑल्सो, अच्छी लोकेशंस पे कर पाएंगे। यू नो, डिमांड साइड ऑल्सो अगर देखें तो वास्ट अपॉर्चुनिटी टू सेटअप स्टोर्स विद हाई अडेप्टेबिलिटी, जैसे हमने बात की मल्टीपल लोकेशंस पर ये फॉर्मेट हम लेके जा सकते हैं, हाई स्ट्रीट, मॉल्स, एयरपोर्ट्स, यू नो, उसके अपार्ट फ्रॉम दीज 2-3 locations, आप हेल्थ केयर में, हॉस्पिटैलिटी में, एजुकेशन प्लेसेस में, मेट्रो स्टेशन पर, बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज हैं जहाँ पर ये फॉर्मेट किया जा सकता है, यू नो, जस्ट बिकॉज ऑफ द मेन्यू, बहुत ही फास्ट मूविंग मेन्यू है, और कहीं भी आपको लगता है कि कैप्टिव कस्टमर अवेलेबल है, कैप्टिव कस्टमर का मतलब कि वहाँ पर एक हाई फुटफॉल अवेलेबल है, तो उस लोकेशन पर ये बहुत ही सक्सेसफुल अपॉर्चुनिटी बन सकती है, राइट। सप्लाई साइड, सॉलिड सप्लायर पार्टनरशिप, ऑलरेडी कंपनी जो अपने 10 restaurants रन कर रही है, तो उसके लिए ऑलरेडी कंपनी के बहुत ही स्ट्रॉन्ग वेंडर बेस है, हाईली नेगोशिएटेड प्राइसेस बिकॉज ऑफ द वॉल्यूम,
और फर्दर आप लोगों के जुड़ने से ये वॉल्यूम ग्रो करते हैं तो यू नो ऑफ कोर्स वी गेट इवन बेटर मार्जिन्स, बेटर प्राइसेस और वो एडवांटेज कंपनी आपको पास ऑन कर रही है इन टर्म्स ऑफ योर रॉ मटेरियल प्राइसेस, राइट। सो ओवरऑल यू नो कॉन्सेप्ट वाइज वेल एस्टैब्लिश्ड ब्रांड, मल्टी प्रोडक्ट क्यूएसआर चेन, यू नो पिज्जा, बर्गर, शेक, सैंडविचेस, फ्राइज, कैफे, सो अ कंप्लीट मेन्यू, राइट। देन यू हैव द बेस्ट फिट फॉर्मैट, आपकी मार्केट के रिक्वायरमेंट के हिसाब से एक मॉडल डिजाइन कर सकते हैं। डिमांड साइड बहुत अच्छी है, टीयर टू टीयर थ्री टाउन्स में बहुत डिमांड है ऐसे कॉन्सेप्ट की, बट ऐसे कॉन्सेप्ट अवेलेबल नहीं है, राइट। सो कस्टमर इज देयर बट कस्टमर के लिए ऑप्शन कोई नहीं अवेलेबल। जैसे अमनदीप जी ने भी बताया कि डोमिनोज कुछ लोकेशन पर डोमिनोज उनके बाद वहाँ पे आया, राइट। तो ऐसी बहुत सारी लोकेशन अवेलेबल हैं जहाँ पर ब्रांड अवेलेबल नहीं है बट कस्टमर इज अवेलेबल, वो डिमांड है बट कोई ऑप्शन नहीं है, वहाँ पे बहुत ही सक्सेसफुल एक अपॉर्चुनिटी बन सकती है। तो इन द एंड वी जस्ट वांट टू से यू नो स्टार्ट योर एंटरप्रेन्योर जर्नी टुडे, जॉइन हैंड्स विद पंजाब्स फास्टेस्ट ग्रोइंग क्यूएसआर ब्रांड, वेल एस्टैब्लिश्ड नेम, लेगेसी ऑफ ओवर 7 years फ्रॉम द कैनेडियन पिज्जा, एंड नाउ स्टार्टिंग इवन बेटर ब्रांड, वोक वाइडर मेन्यू, बेटर प्राइस पॉइंट्स and the same legacy of Canadian Pizza. Thank you. Thank you, Anshul. Amandeep ji hain abhi call pe? Amandeep ji, are you there on the call? So we can take some questions with you. Yes, sir, I'm here. तो ये जो कैनेडियन पिज्जा है, मतलब जस्ट टू स्टार्ट, इट्स हैज अ गुड लेगेसी नाउ, वुड यू नॉट लाइक टू आल्सो कंटिन्यू दैट ब्रांड और यू वांट टू कंप्लीटली शिफ्ट टू अ न्यू ब्रांड? आप नए ब्रांड पे शिफ्ट करना चाहेंगे? हाँ जी सर, क्योंकि जो कैनेडियन पिज्जा है उसमें जो मेन वर्ड आ रहा था ना कैनेडियन पिज्जा, तो उसमें बर्गर या अदर आइटम्स को हम अच्छे से मतलब वो नहीं कर पा रहे थे, तो इसलिए हमने नया ब्रांड बनाया। और इसकी हम जो मेन जो हमारा फोकस था कि ये ऐसा लगे कि जो बाहर का ब्रांड है, तो इसमें जो मेन्यू है जो वो अमेरिकन फूड हमने इसमें ज्यादा वो किया है, तो इसी वजह से हम इसको मतलब फ्रेंचाइजी मोड में लेके आ रहे हैं। खुद भी हम मतलब अपना जो आगे नए करेंगे तो हम खुद भी इसको हॉग वॉक पे करने वाले हैं, जो हम खुद इन्वेस्टमेंट करने वाले हैं। एंड और जो ये आउटलेट्स हैं जो आपने छोटे फॉर्मेट जो 30-40 सीटर हैं, टिपिकली अगर हम टीयर थ्री टीयर फोर जैसे आपने नवा शहर कहा या इन सिटीज के अंदर, जबकि जो जैसे अंशुल कह रहे थे कि डिमांड तो वहां पे बहुत ज्यादा है, लेकिन वहां पर हमारी जो एपीसी आती है, जो एवरेज टिकट वैल्यू आती है, वो क्या आती है और कितने हम लोग पर पर्सन कितनी टिकट बना पाते हैं? क्योंकि इन सिटीज के अंदर चैलेंज ये है कि अपॉर्चुनिटी तो बहुत है लेकिन टिकट वैल्यू कम होती है, तो उस पे आपने क्या, व्हाट इज योर फीडबैक? नहीं सर, पंजाब में ऐसा नहीं है, जो जिसकी पॉपुलेशन 50,000 है ना, तो वहां पर भी हमारा जो टिकट साइज है वो अबव 400 चल रहा है कैनेडियन पिज्जा का, क्योंकि वहां पर कोई ऑप्शन नहीं है। और हमारा मेन्यू इस तरह से डिजाइन है कि कस्टमर मतलब जाएगा ही जाएगा ऊपर को, मतलब वो नीचे सोच ही नहीं सकता कि वो नीचे का वो लेगा, कुछ सस्ता लेगा आइटम। हमारी जो स्ट्रेटेजी ऐसे है मेन्यू की बनी हुई, ऑफर्स की स्ट्रेटेजी ऐसे बना रखी है हमने कि कस्टमर को मतलब ऐसा लगता है कि नहीं ये नहीं, छोटा नहीं, वही बड़ा ही लेना है, बस बड़ा पिज्जा ही लेना है। तो कपल ऑफ अदर और क्वेश्चन मैं लूंगा, पहले तो फॉर्मेट को समझने के लिए कि फॉर्मेट में अगर आप थोड़ा एक्सप्लेन करें जो नया वाला फॉर्मेट है, क्योंकि आप मेन्यू बढ़ा रहे हैं, इससे इक्विपमेंट में क्या चेंजेस आएंगे आपकी? क्योंकि पहले तो कैनेडियन में तो सिर्फ क्योंकि पिज्जा वाज लार्जर सो यू विल हैव अ पिज्जा ओवन, बट आज ये जो क्योंकि वाइड मेन्यू जो बनाते हैं तो इसमें दो चीजों के चैलेंज होते हैं, एक तो इक्विपमेंट बढ़ जाता है और दूसरा मैन पावर भी आपको अलग अलग स्किल की चाहिए होती है, या उसी स्किल से आप ये सारा कुछ करवा पा रहे हैं? नहीं सर, इसमें सिर्फ एक ही पर्सन की इंक्रीमेंट हुआ है जो किचन में जो बर्गर और सब का जो मेन्यू है उसको हैंडल करेगा, और जो इसका जो ब्रेड है वो रेसिपी सारी मतलब मास्टर किचन हमारा जो है सीक्रेट रहेगा, वहीं से ही आएगा जो ब्रेड का जो डो है, तो ब्रेड जो बेक होगा पिज्जा का तो वहीं बन के बेक हो जाता है, बाकी जो बर्गर और सब का है उसको हम बेस्ट क्वालिटी देना चाहते हैं ताकि मार्केट में वही सेम टेस्ट ना मिले, उसलिए हम वहाँ लोकल बेकरी के साथ आई एफ्स करवाएंगे जो सिर्फ उनको बेक करके देगा। अगर हम देखो इन हाउस बेक करेंगे तो इन्वेस्टमेंट बहुत ज्यादा बढ़ रहा था, तो
तो हमने इन्वेस्टमेंट कंट्रोल करने के लिए सिर्फ एक बेकरी जो लोकल होगी जो बेस्ट हम वो टाइप करवा के देंगे, तो उसके साथ क्या है वो बर्गर का बन और सब का ब्रेड, ये दो वहां से बेक होंगे जिसकी मतलब वैलिडिटी रहती है ना, एक्सपायरी डेट रहती है 5 डेज की। और जो डो हम भेजते हैं ये फ्रोजन भेज रहे हैं या वी आर फ्रोजन? फ्रोजन है सर, फ्रोजन आ रहा है। तो जस्ट टू क्लैरिफाई फॉर आवर ऑडियंस, द सप्लाई चेन में तीन क्रिटिकल एलिमेंट रहते हैं क्योंकि अब तीनों प्रोडक्ट रख रहे हैं, सबवे की तरह सब्स हैं इनके पास, इनके पास बर्गर्स हैं और इनका पिज्जा है। दिस कम्प्लीटली कवर्स द कम्प्लीट यू नो एक्सपीरियंस। और इसके अंदर जो डो है ये भेजेंगे डायरेक्ट जो फ्रोजन आएगा, और बाकी दोनों प्रोडक्ट जो बन है उनका वो वहां से लेंगे। और जो ये पैटीज वगैरह जो आती हैं ये भी सब फ्रोजन आपकी तरफ से आएगा या इसके लोकल सप्लायर है? नहीं सर, ये हमारी तरफ से ही आएगा। क्या चेंजेस आएंगी, कुछ और इक्विपमेंट ऐड होगा जो जो करंटली कैनेडियन पिज्जा में नहीं था जो आप इसमें ऐड करेंगे? या सर, हमने तीन जो मेन है वो किए हैं। एक तो सब का काउंटर होता है जो सब बनाने वाला काउंटर, एक बर्गर काउंटर और एक जो मेन बड़ा फ्रायर, ये मतलब तीन हमने अलग किए हैं। क्योंकि जो फ्राइज है पहले हमारे क्लासिक फ्राइज ही चलती थी, तो अभी हम जैसे अंकल जैक्स में आता चीजी फ्राइज, पनीर टिक्का फ्राइज, वो सब हम इसमें ऐड ऑन कर रहे हैं। अच्छा, सो दे आर वाइडनिंग अप द मेन्यू, बी लुकिंग एट द चॉइसेस व्हिच पीपल वांट टू रियली हैव। सो अनदर क्वेश्चन आई हैव इज दैट कि जो केपेक्स की इन्वेस्टमेंट आपने बोली वो जो अबाउट 30-35 लाख रुपीस डिपेंडिंग ऑन द साइज, 800 से 1200 स्क्वायर फीट का आपने साइज दिया, जो 30 कवर्स और 30 मतलब 30 सिटिंग से 45 सिटिंग तक का रेस्टोरेंट बनेगा। अगर हम इसका ब्रेकअप दोबारा एक्सप्लेन करना चाहें तो ये जो इन्वेस्टमेंट है इसका ब्रेकअप कितना किचन इक्विपमेंट में जाता है, कितना इंटीरियर पे जाता है, कितना डिपॉजिट पे जाता है, क्या उसका ब्रेकअप हुआ? देखो, ब्रेकअप जो हॉक वॉक है इसका थोड़ा एक्सप्लेन करना आज की डेट में मुझे मुश्किल लग रहा है, क्योंकि अभी आउटलेट हमारा रेडी हो रहा है तो फाइनल तो अभी इन्वेस्टमेंट निकल के आना है। बट अगर हम इसको देखें, 8 लाख के आसपास हमारा जो किचन इक्विपमेंट्स का है जी, और 16 से 18 लाख का हमारा बाकी सारा फिट आउट है जिसमें फर्नीचर है, इंटीरियर है या अदर इक्विपमेंट्स आ गए इंटीरियर के या आउटसाइड के, जो एडवर्टाइजिंग का आ गया, जो मतलब ब्रांडिंग का आ गया, वो सब कुछ इंक्लूड करके हमारा ये 24 लाख के आसपास जाएगा, 24 to 25 लाख। एंड बहुत रेलेवेंट क्वेश्चन हमारे एक सीनियर कंसल्टेंट है, उन्होंने पूछा विवेक जी ने कि भाई ये जो वॉक वर्ड है ये तो चाइनीज साउंड करता है, कि इट यू हैव सम इंटरेस्ट टू लेटर हैव इवन एडेड चाइनीज? नो सर, नो, चाइनीज तो नहीं, बिकॉज़ इट्स वेरी वॉक इज वेरी इज अ वेरी चाइनीज वर्ड, यू नो, सो ऑल द जो जो इसका नेम रखा वो हॉक का मींस हमने रखा एक स्मॉल हट या शॉप, और वॉक का मतलब रखा है हमने जो हमारा WALK वाला होता है, वॉक करना, विजिट करना मतलब। अच्छा, ये ओके ओके, हां जी, इट इज एनोनिमस टू दैट। ओके, सो सोने, वुड लाइक टू टेक सम क्वेश्चंस फ्रॉम ऑडियंस? श्योर जी, कुछ क्वेश्चंस जो व्हिच आई लाइक टू टेक इज वन ऑन दी ऑपरेटिंग, जो हमारे खर्चे आते हैं। आई थिंक व्हाइल वी सॉ दैट ऑन द प्रेजेंटेशन जो दिया था, इसमें मैन पावर जो है we have taken expense of about 71,000, rental हमने जो average लिए 50,000 considering the Punjab market, but अगर आप overall economics समझा पाएं, you know, for a format like this हमारा क्या overall costing and net margins franchisee के पास क्या रहता है, और अगर हम पंजाब से हटकर हम देखें market, जैसे हमने हिमाचल की बात की और कुछ और markets and states की हमने बात की, तो उसमें हम क्या एवरेज एक कॉस्ट और रेंटल की हम लेते हैं? देखो, जो स्मॉल सिटीज है वहां पर तो ये हरियाणा में बात करें तो रेंट कम है पंजाब से, तो हिमाचल का मैं मुझे इतना आइडिया नहीं है। अगर हम बड़े शहर की बात करेंगे शिमला वगैरह में तो वहां पर 80,000 to 1 lakh जा सकता है रेंट, बट उस हिसाब से हम उसका मेन्यू भी कर सकते हैं, तो जो प्राइस है उसको मैनिपुलेट कर सकते हैं। तो अगर मैं पूरे खर्चे की बात करूं, ऑन एन एवरेज हमारा जो हमने रेंटल इसमें कंपोनेंट बहुत कम लिए है, सो तकरीबन अगर हमारी सेल 7 से 10 लाख के बीच में अगर हम
पकड़ के चलते हैं. सो ऑलमोस्ट हमारा जो ऑक्यूपेंसी कॉस्ट है, रेंटल है, वो हमने लिया है तकरीबन आपका 10% पे. इसके अलावा जो आपका फूड कॉस्ट आ रहा है वो आपका 30% पे आ रहा है. एंड देन रेस्ट इज योर रॉयल्टी जो 7% पे है. फिर आपका यूटिलिटी है, मार्केटिंग है, जो आपने ओवरऑल 8-10% के बीच में लिया हुआ है. एंड देन द ओवरऑल एक्सपेंसेस खर्चे निकालने के बाद जो हमारा मार्जिन रहता है वो तकरीबन आपका 15-20% के आपका बीच में रहता है. जी, एक जो मैं लेना चाहूंगी ऑल्सो ऑन द मेन्यू, आई डिड सी समबडी इन द ऑडियंस जो एक मेन्यू भी देखना चाहते थे हमारे. एक तो हमारे प्राइसेस के ओवरऑल और क्या क्या हमारी ऑफरिंग है इन द रेस्टोरेंट. अगर हमारे पास मेन्यू है तो हम अगर मेन्यू अभी कैनेडियन पिज्जा का तो होगा. इसका ना अभी एक्सेल में बन रहा है, अभी कंप्लीट नहीं है. उसके प्राइसिंग के ऊपर थोड़ा वर्कआउट चल रहा है. तो इसमें जो अगर मैं देखूं तो पिज्जा का मेन्यू है वो 99 से स्टार्ट है. तो लार्ज पिज्जा है जो टॉप कैटेगरी, जो हमारी प्रीमियम कैटेगरी है, उसका 580 का है. और मीडियम पिज्जा प्रीमियम कैटेगरी में 480 का है. तो इसमें हमारा ऑफर चलेगा प्रीमियम कैटेगरी पे, बाय वन गेट वन फ्री. तो मतलब पिज्जा 580 में यानी टू लार्ज पिज्जा जाएंगे और 480 में यानी टू मीडियम पिज्जा. तो इसीलिए हमारा जो टोकन साइज है वो मैक्सिमम 400 प्लस ही रहता है इस ऑफर की वजह से. तो इस पे हम मतलब 30% पे कैलकुलेट कर रहे हैं फूड कॉस्ट, तो इसकी एंट्री रहती है कॉस्ट. Sure. बाकी बर्गर्स में भी हमारा टारगेट यही है कि कोई सिंगल बर्गर ना बाय करे, उसमें मील ही मतलब प्रेफर करे. तो मील से क्या है, वो टोकन साइज बड़ा रहेगा. हाँ जी. एंड अवंती जी, हमने जो भी मार्केट्स की बात की है वो प्राइमरली आपकी नॉर्थ मार्केट्स, जो हमारी एचपी हो गया, पंजाब हो गया, ट्राई सिटी हो गया, ये हमारी मेन मार्केट्स है जहाँ पे हम जाना चाहते हैं. बट अगर इफ आई टॉक अबाउट अदर मार्केट्स इन नॉर्थ इंडिया, फॉर एग्जाम्पल राजस्थान हो गया एंड सम लोकेशंस इन यूपी जो नॉर्थ में आते हैं, इन लोकेशंस पे अगर मास्टर नहीं हो तो यूनिट हम कंसिडर करना चाहेंगे इस स्टेज पे, या हम उसको सिर्फ मास्टर के अंडर ही लेके आ सकते हैं? नहीं मैम, अभी तो उस रीजन पे नहीं जाएंगे क्योंकि हमारा जो सेंट्रलाइज है वो पंजाब में है. तो अभी हम एक ही रखना चाहते हैं, वो जो सेंट्रलाइज, जो जहाँ से मतलब सारा स्टॉक हम डिलीवर करना है. तो वो अगर डिस्टेंस ज्यादा बढ़ेगा तो उसमें प्रॉब्लम आएगी हमें, है ना, बाकी को सपोर्ट करने के लिए. तो हमें अभी इतना नहीं जाना दूर, हमने सिर्फ पंजाब, हरियाणा, हिमाचल और जम्मू या थोड़ा सा कुछ पार्ट हम उत्तराखंड का ले सकते हैं. हाँ जी. कि आई हैव अ क्वेश्चन व्हिच आई विल टेक फ्रॉम मिस्टर रोहित भाटला. He is interested for either Dehradun या उधम सिंह नगर है रुद्रपुर में, जहाँ पे वो खोलना चाहते हैं. एंड while he wants to have some understanding कि क्या हमारे पास, क्या हम ड्यू डिलीजेंस करते हैं लोकेशन को, क्या डेटा एनालाइज करते हैं, तो कोई भी एक लोकेशन जैसे अगर हम खोलते हैं अपनी, तो उसमें क्या क्या क्राइटेरिया है जो हम कंसिडर करते हैं, जिसमें सेल्स हो गया, मे बी द साइट इट्सेल्फ जो बहुत इम्पोर्टेंट होती है. सो अवंती जी, कुछ आप इसके बारे में बताना चाहेंगे टू रोहित जी? साइज का तो मैंने बता ही दिया है ना, 800-1000 स्क्वायर फीट चाहिए. तो जो साइट सिलेक्शन का है कि आप वहाँ कर सकते हैं जहाँ पर स्टूडेंट्स ज्यादा है, यूथ ज्यादा है. तो साइट सिलेक्शन वहाँ हम प्रेफर करते हैं क्योंकि हमारा जो प्रोडक्ट्स वो यूथ ज्यादा मतलब लाइक करता है. और यूथ क्या है, वो ये वीकेंड पे नहीं आता, वो वर्किंग डेज में ज्यादा चलता है. तो उस वजह से मतलब वर्किंग डेज में भी हमारा जो सेल है वो अच्छा रहता है. एंड इसमें मंदीप जी, अगर हम फॉर्मेट की बात करें, जो हमने भी करंट फॉर्मेट की है वो हमारा फास्ट कैजुअल या क्यूएसआर फॉर्मेट है जो हम देखना चाह रहे हैं. अगर कोई ऐसी लोकेशंस हैं जो बहुत कैप्टिव लोकेशंस हैं, जैसे आपने स्टूडेंट बोला, तो इसमें अगर हम कोई छोटा फॉर्मेट भी हम कंसिडर करना चाहते हैं, या क्लाउड किचन भी इसमें एक ऑप्शन है जो आप देखना चाहेंगे, या सिर्फ हम क्यूएसआर पे ही फोकस करेंगे फिलहाल? नहीं मैम, टेक अवे डिलीवरी का भी है और क्लाउड किचन का भी है. तो उसमें हमारी इन्वेस्टमेंट की वेरिएशन क्या रहेगी अगर हम छोटा फॉर्मेट देखते हैं तो? मैम अभी तो इसके बारे में कुछ कह नहीं सकते क्योंकि हमने अभी तक किया नहीं है. तो अगर उसमें करेंगे तो यही रहेगा कि 12-15 लाख का रहेगा जो क्लाउड किचन का. हाँ जी. और 25 लाख के आसपास रहेगा टेक अवे डिलीवरी का, 22-25. I think I have Mr. Nishant Tiwari who Rajasthan se puche. So Nishant ji, we can get in touch with you. Abhi Rajasthan filhal not for a unit franchise. Nee, Rajasthan ka hum jo near to Punjab hai, wahan dekh sakte hain. To Rajasthan hum consider kar sakte hain. Great. And Avanti ji, isme jo staff ki recruitment hai, usme koi assistance hoti hai jo aap provide karte hain franchise partner ko? Hum wo to hum ek matlab format hai.
एक तो फॉर्मेट दे सकते हैं कि हमने क्या मतलब डेजिग्नेशन है, क्या क्या उसके लिए हमें उसमें देखना है, कैसे उसको हायर करना है, और सेकंड हम उसको मेन तो ट्रेनिंग है, हम चाहे फ्रेशर ले लें उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, मेन तो ट्रेनिंग है वो, और ट्रेनिंग हम प्रोवाइड करवाते हैं। ठीक है, एक चीज जो मैं कहूंगी विच इज वेरी इंपॉर्टेंट, जो आपने शुरू में भी आपने प्रेजेंटेशन शुरू करने से पहले जब हम बात कर रहे थे आपने बोला मोस्ट ऑफ द लोकेशंस जहां पे भी आपने अभी अपने आउटलेट्स खोले थे कैनेडियन पिज्जा के, दे वर ऑल नेक्स्ट टू डोमिनोज एंड दे डिड वेरी वेल इन दीज मार्केट्स, सो बेस्ड ऑन योर एक्सपीरियंस ऑफ रनिंग दीज स्टोर्स एंड यू कैन ऑल्सो एडवाइज इन्वेस्टर्स ऑन पोटेंशियल लोकेशंस विच आर करंटली अवेलेबल फॉर ओपनिंग द आउटलेट, so assistance आपकी तरफ से आ सकती है because you would have more data knowledge understanding on these important locations which might be available with you, so ऐसी कोई assistance जो आप franchise partner को दे सकते हैं especially पंजाब या tri-city को अगर हम बात करें तो। हाँ मैम वो तो बिल्कुल है, जो site location अगर हमने कोई अच्छी जगह पे देखना है जहाँ पर already food का चल रहा है तो वहाँ पर हम calculate करके बता सकते हैं कि यहाँ पर कैसा business निकलेगा, वो experience मतलब है तो उसमें पूरा फुल हम असिस्टेंट कर सकते हैं। ओके, आई विल टेक वन मोर क्वेश्चन अमनदीप जी, एंड फ्रेंड्स इफ यू हैव एनी फर्दर क्वेश्चंस आप क्यू एंड ए बॉक्स में आप डाल सकते हैं, इट इज अगेन फ्रॉम आवर पार्टनर मिस्टर विवेक, एंड वो पूछना चाहते हैं अपार्ट फ्रॉम द फूड मेन्यू डू वी आल्सो हैव मेन्यू फॉर डेजर्ट्स एज एन ऑफरिंग एट द सेंटर एट द आउटलेट? वी हैव ओनली वन डेजर्ट, इट्स अ चोको लावा केक, and others are main are ice cream based shakes and a cheesecake shakes. हाँ जी, sure. And हमारा जो typical pricing रहता है इनका beverages का और जो भी आपके desserts हैं मंदीप जी वो हमारे क्या होंगे? If that is also something which you can briefly. मैं like mocktails, mojito या others जितने भी mocktails हैं उसका जो pricing है वो हम 70 rupees से 100 rupees का रख रहे हैं, और जिसपे मतलब जो कॉस्टिंग है बहुत कम है ना, 10 से 15 रुपए मतलब पर ग्लास आ रही है, और नेक्स्ट जो हमारे शेक्स हैं उसमें क्लासिक कैटेगरी है और एक प्रीमियम कैटेगरी है, क्लासिक कैटेगरी में जो शेक्स हैं वो 120 से 150 है और प्रीमियम कैटेगरी में 150 टू 200 है, तो उसकी मतलब क्वांटिटी काफ़ी है, शेक्स की क्वालिटी बहुत अच्छी है, मतलब हम जो शेक्स के मेन ब्रांड्स हैं उनको हम कम्पीट कर रहे हैं उसमें, जैसे लाइक क्वेंटर्स है, अंकल जैक्स है, मतलब क्वालिटी वाइज हम उसके साथ कंपेयर करेंगे तो आपको मतलब पता चलेगा कि हाँ क्वालिटी किसकी बेटर है। श्योर, एंड एक क्वेश्चन अमनदीप जी, आपने भी बोला था राजस्थान जैसे कानपुर की अगर बात करें, कानपुर होगा आपके रोल आउट में फिलहाल? कानपुर तो मैम यूपी में है। हाँ जी, नहीं मैम यूपी में है तो नहीं मेरी। ठीक है, बिकॉज आई डिड समबडी आस्क दैट क्वेश्चन फॉर कानपुर एंड आई वांटेड टू टेक इट अप, एंड फ्रेंड्स मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगी अगर जो भी आपकी रिलेटेड क्वेश्चंस हैं बिजनेस को लेके, इवन ऑन द मेन्यू, आई सॉ समबडी आस्किंग ऑन द मेन्यू, आई थिंक निशान जी ने पूछा था राजस्थान से, वी कैन शेयर ऑल दैट इन्फॉर्मेशन टू यू ऑन योर डायरेक्ट ईमेल आईडीज, एंड ऑल्सो वी कैन हैव मे बी अ कॉल जो हम अमनदीप जी से हम की करा सकते हैं समटाइम इन द लेटर हाफ ऑफ द वीक और अर्ली नेक्स्ट वीक, तो कोई ऐसा दिन अमनदीप जी जो आपको लगता है आप अवेलेबल हो सकते हैं इस डिस्कशंस के लिए हमारे इन्वेस्टर्स के साथ, आप कोई डेट या दिन बताना चाहेंगे? मैम नेक्स्ट वीक या और इसी वीक में? एनी डे, आई थिंक दो एक दिन हमें 2 to 3 days इज व्हाट वी शुड टेक टू रीच आउट टू एवरी मेंबर हु इज जॉइंड इन, एस्पेशली वी विल फोकस ऑन आवर इन्वेस्टर्स हु जॉइंड फ्रॉम द लोकेशंस व्हिच यू आर फोकसिंग ऑन, तो इन लोकेशंस पे स्पेशली रुद्रपुर है, राजस्थान है, तो अगर आप इस हफ्ते में भी अवेलेबल हैं, टुडे इज ट्यूसडे, सो मे बी एट द एंड ऑफ द वीक अगर हम बिटवीन फ्राइडे एंड सैटरडे इफ वी कैन ब्रिंग आवर इन्वेस्टर्स फॉर अ कॉल विद यू, तो जो भी अगर आपको लगता है फ्राइडे या सैटरडे में एक आध दिन आप अवेलेबल रहेंगे तो कुछ घंटे हम आपके ब्लॉक करना चाहेंगे इस डिस्कशन के लिए, तो सैटरडे को कर लेते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, सो यू कैन रीच आउट टू अस हूएवर इज इंटरेस्टेड, जो सैटरडे को डिस्कशन करना चाहते हैं हम आपका एक स्लॉट है जो अमनदीप जी से ब्लॉक करेंगे, एंड इन द मीन टाइम आई डिड सी समबडी आस्किंग ऑन द प्रेजेंटेशन, हम आपको प्रेजेंटेशन भी शेयर कर देंगे, एंड ऑल द वर्किंग ऑन द आरओआई एंड फाइनेंशियल्स विल आल्सो बी सेंट अक्रॉस टू यू, एंड वी विल ब्लॉक योर स्लॉट फॉर दिस कमिंग सैटरडे, एंड अमनदीप जी बिफोर वी क्लोज एक मैसेज जो आप देना चाहेंगे हमारे ऑडियंस को ऑन द अपॉर्चुनिटी एट लार्ज, एनीथिंग दैट यू वांट टू कन्वे टू एवरीबॉडी हु इज हियर?
मेरा तो मैम मैसेज यही है कि जो भी फ्रेंचाइजी में इन्वेस्ट करना चाहता है तो मेरी रिक्वेस्ट यही रहेगी कि आपको एक मंथ में ज्यादा नहीं है, सिर्फ 1 वीक आपने उस बिजनेस को देना है मैनेज करने के लिए, है ना। तो उसमें आप बहुत अच्छा रिटर्न ले पाओगे। अगर आप बिल्कुल भी पूरा ही 100% स्टाफ पे छोड़ दिया तो मुश्किल रहेगा इसको सर्वाइव करने में। अगर आप सिर्फ 1 वीक देते हो तो आप बहुत अच्छा आउटपुट निकालोगे, आप मतलब इतना सोच भी नहीं सकते, ROI मतलब बहुत अच्छा मिलेगा इसमें। मेरा तो मैसेज ये कि अगर आप खुद इन्वॉल्व रहोगे तभी करना है इसको, नहीं कोई फायदा नहीं। Absolutely, very good advice. Very, very good advice you've given, and this is what every franchisor should give. You can get the learnings from them as a brand owner. From a brand owner, you can get learnings, but it is actually your business, your own startup. It needs your time and energy and effort. And this message is especially for people who are getting first time into business. They feel that just buying a franchise can safeguard that they would be very successful. It's not. You need to really build your own startup. Any good operator would always be higher performing than somebody who's not operating their business. So thank you, Amandeep ji. Very, very good advice. And you are a honest company, good business you build in Punjab. Soon, I think we should see your brand coming in different parts also. While I also believer that you need to take cluster, opportunity in tier 3 and tier 4 of India is very, very strong. And that's our market which you should really do that. So what do you say? Yeah, thank you, Amandeep ji. Thank you. Thank you so much, Amandeep ji. And friends, we'll also put our hotline number also in the chat box, which you can reach out to along with our email ID. Jo bhi aapke queries hain, aap us pe reach out kar sakte hain. And for people who have joined from outside the locations which are targeted, we can help you with the other options in the F&B and QSR. This is the hotline number, which is 9717683838, which you can take a note of. Aap is pe WhatsApp, email, hume reach out kar sakte hain, feedback@franchiseindia.in pe. And these are also some of the Twitter handles, LinkedIn handles, जिसपे हमारी जो भी updates होते हैं webinar के वो दिए जाते हैं. And this is the LinkedIn connection. Anybody who wants to reach out to us can do that on this LinkedIn URL. Next slide, please. And like I mentioned yesterday, we have every day, we have 30 cities. हर दिन हम 30 cities में से एक city cover करते हैं. And today we have a Solapur chapter that we are doing as a part of a 30-day, 30-city webinar program. And jahan pe har sham ko 7 baje hum aapke liye leading opportunities jo us city ko dekh rahi hain, wo opportunities hum leke aate hain. If you are keen to look at this, kindly reach on the hotline number. Also, hamare Facebook page pe Franchise India Brands ka hamara Facebook page hai. Uske upar se bhi aap link copy karke aap register us pe aap kar sakte hain. And this is a complimentary invitation for everyone. And we'll keep you posted for our webinars in the due course. I can maybe share our Facebook URL. Aap Facebook page, Franchise India Brands ke jaake, you can like that page. And all the updates are there on this page. I'm putting that on the chat box. Maybe you all can take a note of that. And I'm also putting our hotline number. You can copy this hotline number and reach out to us for any opportunities along with the email ID which I've put in the chat box. Thank you everyone for joining in for today, and I'd like to thank you once again, Amandeep ji, for coming and presenting to our audience. Thank you so much. Thank you. Okay.